फैक्ट नंबर 1, जो रियल डायमंड होता है अगर आप उसका एक्सरे निकालेंगे तो वो डायमंड आपको एक्सरे में नहीं दिखेगा। फैक्ट नंबर 2, आंखें बंद करने के बाद जो हमें कलर दिखाई देता है वह ब्लैक नहीं बल्कि आईगे ग्राउ है। फैक्ट नंबर 3, अगर आप इंग्लिश नंबर 1 2 3 4 ऐसे लिखेंगे तो जब तक आप 1 बिलियन तक पहुंचेंगे उसके पहले आपको कभी भी नंबर में बी लेटर नहीं दिखाई देगा। फैक्ट नंबर 4, ऑस्ट्रेलिया ही एक ऐसा देश है जहां एक भी एक्टिव ज्वालामुखी नहीं है। फैक्ट नंबर 5, जब प्लेन की सेफ्टी टेस्ट करनी होती है तब उसके जेट के अंदर मरे हुए चिकन डाले जाते हैं। फैक्ट नंबर 6, एक नींबू में स्ट्रॉबेरी से भी ज्यादा शुगर पाई जाती है।